अबे हे। हाँ, चलिए बता, 5 में से 5 घटाने पे कितने बचेंगे? 5 में से 5 घटाने में कितने बचेंगे? मुझे नहीं पता। चल छोड़, ये बता, अगर तेरे पास 5 भटूरे हैं और 5 भटूरे तुझसे मैं ले लूं तो तेरे पास क्या बचेगा? अगर मेरे पास 5 भटूरे हैं और 5 भटूरे आप ले लो तो मेरे पास क्या बचेगा? अरे हाँ, छोला बचेगा।